राम राम भाई सारे ने। तो भाई आज देखो भाई के मतलब कि कितना बढ़िया फैंटास्टिक दिन हो रहा भाई। आज भाई कति सारे का इतनी ठंडी ठंडी हवा चल रही। देखियो फैक्ट्री एरिया है यो, देख गोवाना रोड पे। और यार इतना स्वाद आ रहा है जने बहन तो जंगला में आ गए हो भाई। मतलब इतनी हवा ठंडी ठंडी हवा, कति सीड़ा कति मतलब बहन जो आंख भी कति दौड़ी होगी, ठंडी होगी भाई। बस किस वजह थे तड़की जल्दी उठा और जिन्ना भाई आज का दिन मिस कर दिया नहीं नू समझ ले उन्ना तो नहीं भाई गणा ही कुछ खो दिया। क्योंकि वो दिन बारी बारी को नहीं आया करता मेरे भाई। ठीक है तू तड़पाएगा इस दिन खातर भाई, रोज जाएगा रेस मान। ठीक है कड्डी भी जा रोज जाया कर, एक दो दिन करके ना छोड़ दे। देख स्वाद देख देख पेड़ा के नीचे तो चलने में स्वाद नहीं आ रही। ठीक है भाई, जय बाबा की।